ये सुबह के 10 बज रहे हैं और माशाल्लाह मौसम इतना खूबसूरत हो रहा है, बादल बने हैं और हल्की हल्की ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और पहले हफ्ते तो इतनी ज़्यादा गर्मी थी और अभी जो थोड़ा मौसम अच्छा हो रहा है। और जिस सोसाइटी के अंदर माशाल्लाह सब्ज़ी इतना ज़्यादा प्यारा होता है, ज़्यादा होता है, तो ऐसा मौसम बनता है सीन और ज़्यादा अच्छा लगता है। ये है जी लाहौर रहमान गार्डन का मंज़र। और अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो लाहौर में से तो बताना कि आपके इलाके में भी ऐसे मौसम था आज या नहीं। अब 10 बजे मैं अपना नाश्ता बनाने लगी हूँ। नाश्ता हम थोड़ा लेट ही करते हैं। बेबी माशाल्लाह जो है ना हमारा, वो रात को सोने नहीं देता, तो फिर सुबह उठते उठते देर हो जाती है। फिर कभी कभी जल्दी भी कर लेते हैं। तो अभी मैं यहाँ अपना नाश्ता बनाने लगी हूँ। रात को कुदरती हमारा जो है वो बने हुए थे मसाले वाले आलू। तो आज मौसम अच्छा था तो मैंने कहा कि आलू वाला पराठा बना लेती हूँ। तो यहाँ मैंने आलू को मैश कर लिया है, वो जो मसाले वाले बने हुए थे उनको मैश कर लिया। और अब मैं 2 छोटे छोटे पेड़े बना के अपना जो है वो आलू वाला पराठा बनाऊँगी और साथ चाय बनाऊँगी। वैसे अमूमी तौर पे जो है वो मैं थोड़ा पराठे से परहेज़ ही करती हूँ, क्योंकि मुझे पराठा जो है वो और तली हुई चीज़ें मना है, क्योंकि मुझे थोड़ा बलगम का इशू है। बलगम मेरी जो बहुत ज़्यादा जो है वो बन रही है, तो डॉक्टर ने मुझे मना किया हुआ है पराठे से। तो आज कभी कभी थोड़ी बदपरहेज़ी हो जाती है। आज मौसम अच्छा था तो मेरा दिल किया कि मैं पराठा बना लूँ, तो फिर कोई बात नहीं, कभी कभी बदपरहेज़ी कर लेनी चाहिए। सुबह सुबह वैसे हमारे घर 3-4 लोग ही हैं जो सुबह उठ जाते हैं, वरना तो सारे सोए हुए होते हैं इस टाइम पे। तो दिन को ही जागते हैं इकट्ठा। तो मेरी नंद, एक मेरी सास और एक मेरी देवरानी और मैं होते हैं जो सुबह सुबह जागे हुए होते हैं, बाकी सारे सोए हुए होते हैं। और सुबह का नाश्ता सारे हम अपना अपना ही बनाते हैं, क्योंकि मेरी सास जो है वो जौ का दलिया सुबह खाती हैं। और बाकी हम, मेरी जो देवरानी है वो ब्रेड खाती है, और मैं और मेरी जो नंद है वो ही सिर्फ जो है सुबह रोटी खाते हैं। तो हम जो अपनी अपनी फिर बना लेते हैं जैसे बनानी होती है। तो अभी मैंने थोड़ा सा देसी घी ऐड करके मैश की आलू जो है वो रोटी के अंदर डाल लिए हैं, उनको सेट कर लिया है। तो अब ये दोनों पेड़े जोड़ दूँगी। वैसे एक मज़ाक की बात है, तो सुबह सुबह वैसे ये जॉइंट फैमिली सिस्टम में होता है कि सुबह सुबह उठते हुए ना कुछ लोगों का मुंह जो है वो थोड़ा बना हुआ होता है गोंगलू की तरह, मतलब फूला हुआ होता है। तो ऐसा कभी आपकी फैमिली में कभी ऐसा हुआ है, मतलब सुबह सुबह उठे और जो है ना ये अब काफ़ी देर तक बात ही नहीं हो रही, मतलब इतने सीरियस होते हैं सुबह सुबह के आप कोई बुलाए भी ना। आपकी फैमिली में होता है ऐसे? हमारी फैमिली में तो अक्सर ऐसे होता है। और जब तक नाश्ता कर ना लेना तब तक जो है वो मिजाज में तब्दीली नहीं आती। मज़ाक कर रही हूँ, कभी कभी इंसान का अपना भी ऐसा होता है मूड, वो खुद भी जो है, मेरे साथ भी कभी ऐसा होता है, कभी नींद नहीं पूरी होती, तो कभी वैसी थकन की वजह से ना मुंह फूला रहता है, मतलब क्या ऐसा लगता है कि अब मुझे कोई बुलाए भी ना, मैं किसी को जवाब भी ना दूँ, मुझसे कोई कुछ पूछे भी ना। आपके साथ कभी ऐसा हुआ है? मुझे कमेंट बॉक्स में डाल के बताना। यहाँ पे पता नहीं आटे के साथ तो मसला था कि मेरी रोटी देखे हैं अंदर से ख़राब हो गई है, तो काफ़ी मुश्किल से मैंने जोड़ी है, वरना सारी जो है वो दोबारा से मुझे पेड़ा करना पड़ना था सारी। और ये माशाल्लाह मेरा बेटा जो है 7.5 मंथ का हो रहा है, तो माशाल्लाह एक ही मूवमेंट देख के बहुत खुशी होती है। और ये फर्स्ट टाइम है कि ये ऐसे टेढ़ा जो है उठ के सोया हुआ है, दिल को बड़ा सुकून मिलता है। ये मेरा सेकंड बेबी, फर्स्ट बेबी मेरा माशाल्लाह 8 मंथ का था, वो फोत हो गया था, वो मूव नहीं कर सकता था। और इसको देख के इतनी खुशी होती है, दिल को बड़ा सुकून मिलता है माशाल्लाह इसकी एक एक मूवमेंट देख कर। शुक्र अल्लाह का, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और ये अब मेरी उठी थी अभी, नान जब अपना नाश्ता बना रही थी और फाइनली मेरी यहाँ चाय हो गई और पराठा हो गया तैयार। अब मैं इसको खाऊंगी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। खाने के बाद अब यहाँ पे ड्यूटियाँ हो जाती हैं स्टार्ट। ड्यूटी नहीं होती वैसे, जिसका जो दिल करता है वो अपना काम कर लेता है। मेरी देवरानी आज माशाल्लाह फ्रिज साफ़ कर रही हैं और मैंने जो है वो क्लीनिंग की आज सारी। तो इसके बाद शुक्र अल्लाह का, कभी किसी को कहना नहीं पड़ता, क्योंकि कोई कहे भी तो मैं काम कर देती हूँ, जो कहे खास तौर पर मेरी सास के ये काम कर दे तो मैं कर देती हूँ, शुक्र अल्लाह का। और यहाँ पर मेरे जो रोटी पकड़ने वाले रुमाल थे और गर्म चीज़ पकड़ने वाले, वो इधर से खराब गंदे हुए तो मैं यहाँ पे धो रही थी, सारे मैंने धो दिए हैं। मेरी देवरानी ने फिर साफ़ किया, मैंने सारी बाकी सारी सफाई की है घर की, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह।
हमने कभी कंपैरिजन नहीं किया कि वो कम काम करी या मैं ज़्यादा कर रही हूँ। शुक्र अल्लाह का, जिस केस में जो काम आता है वो कर देता है। हमने थोड़ा बहुत कर भी लेती हैं कभी फ़र्क, लेकिन मैंने कभी नहीं किया। तो छोटी भी हैं, उनसे हमने कभी इतना काम करवाया भी नहीं है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है आपने कि मुझे आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है, और सब्सक्राइब लाजमी करें मेरे चैनल को। ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं नए व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।